गाइस वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। आप सब कैसे, आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। अभी बज रहे रात के 8 और हम बना रहे हैं यहाँ पे मशरूम की सब्जी। आज मशरूम और आलू डालकर अच्छा से सब एक साथ डाल दिया। इसी में भूंज रहे। प्याज का ही पानी से ये सूख जाएगा, मतलब पक जाएगा। पहले हमने कढ़ाई में तेज़पत्ता, सूखा मिर्च, तेल डालकर गरम मसाले, तेज़पत्ता, सूखा मिर्च और 7-8 स्लाइस में कटे प्याज डाल दिए। प्याज लाल हो गया हल्का, तब इसमें मशरूम जिसको हमने धोकर कट कर नमक हल्दी डाल कर बॉयल करके रखा था उसको डाल दिए और कुछ थोड़े से आलू डाल दिए। उसके बाद तवे पे हमने जीरा गोल की धनिया रोस्ट करके रखे थे और अदरक लहसुन पीस कर मसाले इसमें डाल दिए हैं। कस्तूरी मेथी, नमक, हल्दी और धनिया पाउडर, ग्रीन चिली और डाले हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये पक रहा है और यहाँ पर बन रहा है आलू और पटल का भुजिया। बच्चे अभी पढ़ाई कर रहे हैं, अभी कोचिंग से जस्ट आए, मतलब सर आते हैं पढ़ाने, पढ़ा के गए हैं। अब बैठ कर सब अपना पढ़ाई कर रही है। चलिए आपको दिखाते हैं। पहले पढ़ाई कर लिया, परीक्षा दिखाई। अगर हिंदी में आधे का मार्क्स देखें, हिंदी चलिए हिंदी किसका है? आधा रूह का। हाँ। ये वो गलत हो गया। चलो पढ़ाई करो। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। फटाफट पढ़ करो। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बने रहिए अनीता ब्लॉग का पेज में। मिलते हैं नेक्स्ट में। बाय बाय।